लो सर जी, अब बैठो मेरी टैक्सी में। मैं ऐसी खराब टैक्सी में नहीं बैठूंगा जिसपे कलर ना हो। ठीक है सर जी, तो फिर मैं टैक्सी पे कलर करवा के लाता हूँ। ओ भाई साहब, मेरी टैक्सी पे ब्लैक कलर लगा दो। ठीक है, लगा रहा हूँ। कलर हो रहा है, तब तक आप वीडियो को लाइक कर दो। चलो कलर तो हो गया। चलो सर जी, अब तो बैठो। अरे वाह, टैक्सी पे क्या कलर करवाया है। अब तो मैं तुम्हें डबल पैसे दूंगा।